خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ آپ کی محبتوں اور چاہتوں کے ساتھ لیاقت نواز ملک آج کا تبصرہ میں حاضر خدمت ہے۔ آج ہمارے مہمان مجتبیٰ بھٹی صاحب ہیں۔ مجتبیٰ بھٹی صاحب کے ساتھ پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال پہ بات چیت کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بھٹی صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بھٹی صاحب، انور مسعود صاحب نے ایک دفعہ قطع لکھا، تمہاری بھینس کیسے ہے کہ جب لاٹھی ہماری ہے، اور اس لاٹھی کی زد میں جو بھی آئے گا ہمارا ہے، مذمت کاریوں سے تم ہمارا کیا بگاڑو گے، تمہارے ووٹ کیا ہوتے ہیں جب ویٹو ہمارا ہے۔ بہت اچھے، بہت اچھے۔ میں اس تناظر میں جو یہ قطع جو میں نے پڑھا، یہ جو آرمی ایکٹ جو منظور ہوا، آپ نے 16-17 مہینے دیکھے پی ٹی آئی کی حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جو تعلقات تھے، کہ کوئی اسمبلی کا کوئی اجلاس مکمل نہیں ہوا، کسی چیز پر قانون سازی نہیں ہوئی۔ بالکل۔ اور جب آرمی ایکٹ کی بات ہوئی تو پہلے یہ اپوزیشن پارٹیوں نے کہا جی پہلے وزیر اعظم کو ہٹیں گے اور پھر یہ سے ہوگا اور یہ ہوگا، لیکن اچانک پتہ نہیں کیا ہوا کہ ایک دم ہی سب ایک پیج پہ آ گئے۔ پہلے مسلم لیگ نواز نے غیر مشروط طور پہ اس کی حمایت کا اعلان کر دیا، پھر اس کے بعد پیپلز پارٹی نے بھی ان کا تقلید کی۔ تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں، یہ کیا ہوا؟ سر جی، آپ نے جو یہاں پہ کتاب پڑھا انور مسعود صاحب کا، اس میں بات یہ ہے کہ جب ویٹو کی پاور جس کے پاس ہے جی، تو آپ جو مرضی کرتے رہیں تو وہ ویٹو ہو ہی جانا ہے۔ جی جی۔ اصل میں اگر اس کو تھوڑا سا اس تناظر میں دیکھا جائے کہ ہمارے ہاں جو سوچ کا سسٹم ہے وہ ہے اخلاقیات پر۔ ہماری قدر ہے کہ جی اخلاقی طور پر یہ نہیں ہونا چاہیے، اخلاقی طور پر یہ نہیں ہونا چاہیے، اور یہ جو اخلاقیات ہے اس نے نا ایک ہمارے اندر ایک رومانس کو جنم دیا ہے، رومان پرور بنا دیا ہمیں کہ بالکل یہ ایسے ہی ہونا چاہیے۔ جیسے اب آپ کو میں مثال دوں، پچھلے اسی دور کے اندر ہمارے عمران خان صاحب نے 20-22 سال لگائے ہیں اپنی جد و جہد میں، نو ڈاؤٹ کہ انہوں نے کام کیا جو بھی، لیکن جو انہوں نے ایک نعرہ لگایا وہ تبدیلی کا نعرہ۔ اب اس تبدیلی کے اندر انہوں نے کہا جی میں کرپشن کو تو ختم کروں گا، میں کرپشن کو ختم کروں گا، تو اس کی بات کی وجہ سے ہمارے دلوں میں ایک وہ جو رومین سینا جی وہ بیٹھ گیا ہے کہ ہاں یہی بندہ ہے اور جی جیسے کہہ رہے ویسے ہوگا۔ تو یہ ہے ہماری اس کے اندر رومانس، رومان پروری۔ اسی طرح سے جب نواز شریف کو انہوں نے نکال دیا تو نواز شریف نے یہ نعرہ لگا دیا جی ٹی روڈ پہ، ووٹ کو عزت دو، ہمیں مجھے کیوں نکالا، ٹھیک ہے نا جی۔ اب کچھ لوگ اس کے رومانس میں آ گئے کہ واقعی اب جو ہے نا یہ ووٹ کو عزت دینے والے معاملے میں یہ ہے کہ جو طاقتیں ووٹ کی قدر نہیں کرتی اور اپنے طور پہ داخل ہو جاتی ہیں، ان کے لیے اگر کوئی مزاحمتی تحریک جنم لے رہی ہے تو اس کا جو سرخیل ہے وہ یہ ہے نواز شریف، اور اس کے رومان میں ہم بھی داخل ہو گئے کافی لوگ کہ جی واقعی یہ ووٹ کو عزت دو کا معاملہ ہے، اب ایک مزاحمتی تحریک چلے گی۔ اور یہ جو ہمارے سسٹم میں ہر دفعہ جو باہر سے کوئی دخل اندازی ہوتی ہے یہ نہیں ہوا کرے گی۔ تو اب ہماری قوم میں دو رومان چل رہے تھے، ایک تبدیلی کا اور ایک یہ پیدا ہو گیا ووٹ کو عزت دو کا۔ کچھ لوگ اس کے ساتھ بھی ہیں، اب انہوں نے بھی 1,28,00,000 کے قریب ووٹ لیا، انہوں نے بھی 1,70,00,000 کے قریب ووٹ لیے ہوئے ہیں تبدیلی والوں نے بھی۔ اب ان دونوں کا رومان چل رہا ہے، اب وہ جو باہر بیٹھے ہیں، رومان کے بعد ایک حقیقی زندگی ہوتی ہے، اور جو حقیقت ہے پاکستان کی وہ یہی ہے کہ جس طرح سے یہ معاملات چلنے چاہیے
उसका हम इन बताएंगे आपको, आपने उस तरीके से चलाना है। अब जब हम ये देखते हैं कि ये तब्दीली का रोमान भी ख़त्म हो गया, रोमांस, और वोट का रोमांस भी ख़त्म हो गया, और जो हकीकत है, ज़मीनी हकीकत है, जो पाकिस्तान की जमहूरी ज़मीनी हकीकत है, जो कि होनी नहीं चाहिए, मैं सिर्फ पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, वो प्रिवेल कर रही है, तो रोमान इनका भी टूटा है, रोमांस इनका भी ख़त्म हुआ है, रोमांस इनका भी ख़त्म हुआ है। लेकिन अब वो हुआ ये, अब जैसे आप सवाल कर रहे हैं, मैं सवाल कर रहा हूँ और सवाल कर रहे हैं लोग कि ये क्या हो गया भाई, ना तब्दीली तब्दीली रही, एन आर ओ भी हो गया, एन आर ओ नहीं देंगे, एन आर ओ भी मिल गया, और यहाँ से हम एन आर ओ नहीं लेंगे, नहीं लेंगे, यहाँ भी सारा कुछ हो गया, अब हम कहाँ जाएं जो वोट देते हैं। भट्टी साहब, भट्टी साहब, जो बात है, कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना जो हैं पहले पाकिस्तान के गवर्नर जनरल बने, लियाकत अली खान वज़ीर आज़म, उसके बाद जो दूसरे गवर्नर जनरल हमारे बने वो थे ख्वाजा नाज़मुद्दीन। ख्वाजा नाज़मुद्दीन जो हैं उनको बाद में वज़ीर आज़म बना दिया गया, और वो तकरीबन साल डेढ़ साल वो वज़ीर आज़म रहे। उसके बाद जब सिलसिला चलता है तो उसमें आप ब्यूरोक्रेसी को आप देखते हैं पाकिस्तान की सियासत में। जी हाँ, पहला अमल दखल देखें ना, गुलाम मोहम्मद को देख लें, उसके बाद मोहम्मद अली बोगरा को देख लें, आप चौधरी मोहम्मद अली को देख लें, ठीक है, ये सारे जो थे ये ब्यूरोक्रेट थे। उसके बाद सिकंदर मिर्ज़ा जो थे, मेजर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा, वो आए। लेकिन अब अयूब खान साहब जो थे 1953-54 में, ही वाज मतलब डिफेंस मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इन यूनिफॉर्म, ठीक है जी, वजीर दाखला भी, वजीर दिफा भी, और वजीर होम मिनिस्टर भी, ठीक है। अब आप ये देखें कि उसके बाद हुकूमत आती है जनाब जुल्फकार अली भुट्टो साहब की, 4.5 साल, आप हिसाब लगा लें, 4.5 साल उनकी हुकूमत रहती है, बीबी की एक दफ़ा हुकूमत 20-22 महीने, इतने और मियाँ साहब की भी इतनी। तो सियासतदानों ने इस मुल्क पे ये 2-10 साल के अलावा, चलो 20-25 साल हुकूमत की, बाकी जो अरसे में जो ब्यूरोक्रेसी और आर्मी का जो रोमांस था वो वही था। अब इतने अरसे थे जो पावर्स जो बैठी हुई हैं पाकिस्तान पे हुकूमत करने के लिए, उनका अमल दखल ख़त्म करना बहुत मुश्किल काम है। और आप क्या समझते हैं कि हम तो ये कहते हैं, मैंने तो ये हमेशा ये कहा है कि जो लोग आपका ये टाइम है कि ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन का टाइम है, आप बैठें, आप सब बैठें, सब अदारे बैठें, जिस जिससे कोई गलती हुई है, जिससे कोई कोताही हुई है, उस पर बातचीत करें और एक नया सफ़र शुरू करें और सब मिलजुल के पाकिस्तान को आगे बढ़ाएं, क्या कहते हैं? अब आपने बातें तो बहुत माशाल्लाह तवील की हैं और सारे हकायक हैं, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि जिसको झुलाया जा सके। अब आपने जो ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन वाली बात की है ना, ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन वहाँ पर है, पहले जो हमारे सामने है वो तो साउथ अफ्रीका वाला केस है। जी जी बिल्कुल, जो कि मंडेला, जी हाँ, नेल्सन मंडेला का, नेल्सन मंडेला का केस क्यों कामयाब हुआ? वो एक बाअख्लाक, जिसने सियासियात में एक अख्लाक का नमूना पेश किया और जबर बर्दाश्त किया, जिद्दोजहद को उसने साबित किया, और फिर वो उसको इस बात की लालच नहीं थी कि मैंने ही हुकूमत में रहना है, ठीक है ना, तो उसने ये कहा कि लेट्स कम, कि हम बैठे, मैं अब फरीक नहीं हूं, मैं अब फरीक नहीं बनूंगा, आप सारे बैठ के एक फैसला कर लें, ठीक है जी। अब हमारी सूरत जो है, ये हमें मामला तो अच्छा लगता है कि ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन का कराएगा कौन, तीनों फरीक हैं बिल्कुल, या तो एक आदमी कहे ना, आर्मी ये कहे
फर्ज माओ ना, मैं आप आर्मी का नाम एस्टेब्लिशमेंट ये कह देती है कि वट एवर इज गॉन इज गॉन, हैपन इज हैपन, आगे की तरफ चलना है. वी हैव नो कंसर्न विद ऑल दीज सिविलियन इश्यूज. हमारा काम जो है वह हम अपने आप तक, अपने जो हमारा एक डोमेन है हम उसमें ही कन्फाइन करते हैं अपने आप को. लेकिन आप लोग ऐसा करो कि जितनी खराबियां हो चुकी आप ट्रुथ एंड रिकंसिलेशन कर लो, फिर तो मामला शायद हो जाए. और अगर ये कहें कि ये तीनों बैठ के रिकंसिलेशन करें और कोई नया निज़ाम बनाने की कोशिश करें, तो नया निज़ाम में फिर वो एक नया जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है उसकी तरफ जाएं, तो जो हमारा इस वक्त 73 का आईन ऑलरेडी मौजूद है उसको हम क्या करेंगे? वो तो इस वक्त हमारी इत्तेहाद का मजर सिर्फ और सिर्फ आईन है. अगर अभी अभी ब्रेक पे जाते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो फिर बातचीत करते हैं. हमारे साथ रहिएगा, ब्रेक के बाद दोबारा मुज्तबा भट्टी साहब के साथ बातचीत करते हैं. शुक्रिया. बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ रहे एक मरतबा फिर मुज्तबा भट्टी साहब के साथ. मुज्तबा भट्टी साहब, बात ये हो रही है कि ये ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन की, वो आपने जो फरमाया वो भी ठीक है, लेकिन बाज हल्के ये कहते हैं कि कुछ अपोजिशन के साथ वादे वईद हुए हैं. किसके हुए हैं? कोई खलाई मखलूक का कहता है, कोई किसी का कहता है, कोई ये कहता है कि इमरान ख़ान साहब की हुकूमत को थोड़ी सी वार्निंग दी गई है कि जो हो रहा है वो गलत हो रहा है, और इतना 15-16 महीने गुजरने के बाद भी हालात ठीक नहीं हो रहे हैं, उनको भी कुछ मिला. अब जो अपोजिशन और बाज़ हल्के कह रहे हैं कि जनाब ये 3-4 महीने जो हैं इनके दरमियान कुछ ना कुछ होने वाला है. आपकी बात सही है जो आप कह रहे हैं, और ये इसी तरह के ये सारे परसेप्शन जो है ना वो बिल्ट हो रही है. अब कुछ हकायक भी हैं सामने जिसकी बुनियाद पे परसेप्शन बन रही है. अपोजिशन को ये पक्की बात है कि हुकूमत की तरफ से अज खुद कोई ऐसी नहीं दी गई कि भाई आप आ जाओ हमारे साथ. ये हुकूमत को भी दबाया गया है कि आप भी बिहेव करें. ये जो चोर चोर की रट लगाई हुई है, जो आपने हर वक्त एक इल्ज़ामात की वो लगाई हुई है, कोर्ट्स में जाकर आपके इल्ज़ामात जो है ना वो साबित हो नहीं रहे. तो इस तरह से ये जो आप सारी बुलीज कर रहे हैं ये बंद करें और मामलात को बेहतर बनाएं. उधर से दूसरी तरफ भी यही इशारे गए हैं कि अब मामलात बेहतर होंगे और सही चलेंगे, आप भी ज़रा बिहेव करें. अब उसी बिहेवियर के नतायज हैं कि ये दोनों अब एक साइड पे इकट्ठे हो रहे हैं. इसका भी रोमांस ख़त्म हो गया, इसका भी रोमांस ख़त्म हो गया. अब मीडिया ने क्या किया, इन दोनों को रोमांस को हवा देकर कि इसका भी ख़त्म हो गया, इसको सिर्फ अपनी एक वो लगा दिया कि हमारा कारोबार चलता रहे. उन्होंने इसके ऊपर बहस व मुबहसे शुरू कर दिए. बात यह थी कि ये जो कोर्ट आर्डर के मुताबिक इनको करना ज़रूर था, जो एक आपको ऑल ऑफ सडन एक ही दिन में आ गई इतला कि अभी विद इन 24 आवर आपने असम्बली का इजलास बुलाएं और ये बिल पेश कर दें. बिल तो लिखा लिखा आया है, क्योंकि पहले इनके ऊपर अब ट्रस्ट नहीं रहा उनको कि भाई ये किस सही बिल बनाएंगे ना. बिल लिखा लिखा आया है, वो पेश हो गया. चूंकि ये बातें उनसे भी तय हो गई थी, अपोजिशन से भी, कि आपने इसकी वो करनी है, हिमायत करनी है, हर हाल में आपको ये सहूलतें मिल जाएंगी. इधर से हुकूमत को भी ये कहा गया कि आपको भी अगर वक्त चाहिए तो आप ये सारी बातें ख़त्म करें और अपने आप को मेंट करें और इस बिल को भी पास करें ताकि मामलात जो है ना वो बैठें और हम तरक्की की तरफ कोई सफ़र शुरू कर सकें. तो आपकी बात वो खलाई मखलूक
ने ही सारा कुछ किया, वरना ये सारा निज़ाम भी लिपट सकता था। नहीं, आप ये देखें, अब जी अब यहाँ पे जितनी ये सारी बातें हुई हैं वो ए ऑल ऑफ सडन नहीं हुई, उसके लिए थोड़ा सा एक ग्राउंड किया गया। पहले तरमीमी आर्डिनेंस की बात की गई नैब में, जिसके फवायद दोनों साइडों में होने हैं, हुकूमत को भी और अपोजिशन को भी। पहले वहाँ से मामला शुरू हुए ताकि वो एक फ़ज़ा बनाई जाए, फिर उसके बाद बिल लाया गया कि उसके ऊपर ये सारी चीज़ें हों। अब हुकूमत का, आपने जैसे पहले कहा, हुकूमत का ऑल टुगेदर सारा स्टैंड चेंज हो गया। लेकिन अब ना वो चोर कहते हैं, अब ना इनको करप्ट कहते हैं, अब ना इनके साथ, अब उनके साथ पींगें बढ़ रही हैं मोहब्बत की। अब क्या किया है कि आर्डिनेंस वापस ले लिए हैं, जो तरमीमी आर्डिनेंस नैब की जी, जी। वो वापस ला के अब उसके ऊपर कानून साजी हो रही है, और उस कानून साजी में ये है कि हुकूमत और अपोजिशन आपस में बैठ के वो करें। सो मच सो अब वो इलेक्शन कमीशन का कमिश्नर जिसको मुकर्रर करना था, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उसके ऊपर भी ये हो गया कि उनके नाम दोनों साइडों ने वापस ले लिए। अब एक और मुत्तफिका तौर पर वो नाम भी सामने आने वाला है, उसके ऊपर भी मामला तय हो जाएंगे। आपकी बात सही है, ये ऑल ऑफ सडन ये सारी बातें कैसी हुई? ये हुई हैं वही जो आप खलाई मखलूक कह रहे हैं। नहीं, वो देखें ऐसी ऐसी बातें हैं, और ये हकायक हैं। पाकिस्तान में ये जो 18 महीने इन्होंने ज़ाय किए हैं, ये बिल्कुल ज़ाय हैं वाकई, और यही कुछ करना था तो पहले करते जी, ताकि ये गड़बड़ियाँ ना होती, इतनी महंगाइयाँ और ये सारी बातें ना होती। अब आप इस लेवल तक वो सारे मामलात को लेकर देखिए जी, अभी तक आवाम के बारे में, जो आवाम के मसाइल के बारे में कोई कानून साजी नहीं हुई कि पाकिस्तान के आवाम की जो महंगाई में उनकी जो हालत ज़ार हो चुकी है, किस तरह हो, या इंडस्ट्री जो है वो बंद होने जा रही है, बड़ी चीज़ें हैं जो मसाइल हैं। तो चलें, अल्लाह खैर करे, ये राणा साहब जो हैं, सनाउला साहब, इनका जो केस है, अब 6 महीने उनको जेल में रखा, और वो जब बताते हैं कि उनको कंबल तक नहीं दिया गया और वो ज़मीन पे सोए रहे, और 6 महीने के बाद अब आके वो कहते हैं जी कि जो असम्बली के अंदर जो कुरान शरीफ ला के, क्योंकि हर जो मेंबर है, वो मुराद सही साहब ने कहा कि हर जो मेंबर है वो हल्फ उठा के आता है, मेरी जान हल्फ, तो वो जो झूठा गवाह है कोर्ट में वो भी कुरान पे हाथ रख के झूठी गवाही देता है, हमारे अखलाक इस कदर गिर चुके हैं। ठीक है, अब जब बात होती है उस केस की, उस 6 महीने एक आदमी को आपने जलील किया, असम्बली के अंदर आके आपने बातें की कि इस तरह उसकी हेरोइन निकली, ये निकली, अब अगर वो आके असम्बली के अंदर वो बात करता है तो आप कहते हैं जी असम्बली में तो कानून साजी होनी चाहिए, ये आके अपने केस की बात क्यों करते हैं? तो उस केस के मुतल ज़रा कुछ बताएं। हाँ, देखें, एक लिहाज से मुराद सईद की बात को मैं इस तरह से समझता हूँ कि असम्बली वो जगह नहीं है जहाँ पर हम अपने ज़ाती केसेस को डिस्कस करें। जी, ये जी। बात उसकी इस हद तक जायज है, ठीक इस है। अगर अगर आप खुद ना करें, की बात करें, अगर आप खुद ना करें तो नहीं, वो ठीक है। हाँ। असूल की बात में ये ठीक है, लेकिन यहाँ पे असूल है कोई नहीं। उसने, राणा सनाउल्ला ने, असेंबली में उसको मौका मिला तो उसने आकर वहां पर ये बात की, क्योंकि ये बातें असेंबली में ऑलरेडी शहरयार अफरीदी कर चुका है, असेंबली में इसी केस के ऊपर बयान दे चुका है, तो उसको आके यहाँ पर बयान करने में नहीं। उनका इतराज़ यह था, ये कुरान क्यों लाया? अच्छा, अब हमारे ईमान की पुख्तगी देखें, कुरान है सिर्फ अमल की और नसीहतों की और एक कानून की बातें करने वाला बात, वो हल्फ के लिए नहीं इस्तेमाल होता। और एक बात मैं आपको शरई तौर पे बता दूं कि कुरान की शहादत नहीं है, आप कुरान के ऊपर, वैसे अब हम कह रहे थे कुरान के ऊपर हल्फ ले, सिर्फ अपने सुकून के लिए कि एक बंदा कुरान पर हाथ रखकर झूठ नहीं बोल सकता, लेकिन शहादत कुरान की नहीं है, शहादत है तो ज़ात खुदाबंदी की,
अल्लाह सुबहाना व तआला की शहादत है। जो बंदा ये कहे कि मैं अल्लाह की कसम उठा कर कह रहा हूँ, ये बात सच मानी जाएगी, ये शहादत तस्लीम की जाएगी। कुरान के ऊपर हाथ रख कर शहादत हल्फ, इसकी शरई तौर पर कोई नहीं, इसके ऊपर पकड़ भी कोई नहीं आएगी। ये बात वैसे बता। अच्छा, अब उसने यूँ कहा कि हमारे आम लोगों का ये एक यकीन का एक मियार है कि कोई बंदा कुरान उठा के झूठ नहीं बोल सकता, इसलिए उसने कुरान को रखा और उसने ये कहा कि मैं ये कुरान को गवाह बना कर कह रहा हूँ, मैं झूठ नहीं बोल रहा, जो अगर मैं झूठ बोलूँ तो अल्लाह की मेरे ऊपर भी लानत है और जो मेरे ऊपर जो झूठ बोला उन पर भी लानत है जो इसका साथ। अब वो लोग डर गए वहाँ पर असम्बली के अंदर जब उसने ये बात कही। अब पांच बंदे उठे, फिर उन्होंने कहा कि हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ हैं, क्योंकि उसने कहा कि उन पर मुझ पर भी कह रहो और जो ना इसको मेरा साथ ना दे उन पर भी कह रहो। तो उसमें से पांच बंदे तो खड़े हो गए, जो दो खुद पीटीआई के, एक जीडीए के, एक दो तीन अलाइज हैं और एक एमकेएम का जी, वो खड़े हो गए। आज एमकेएम ने वजारतें भी छोड़ दी हैं। जी जी, ठीक है ना जी। तो बात ये देखने की है कि राणा सनाउल्लाह के ऊपर जो भी केस आया है उस केस के ऊपर वल्लाहु आलम कि वो सच्चा है या झूठ है, हम उसके ऊपर तस्दीक नहीं कर सकते। लेकिन उसकी जो एक परसेप्शन है या जो उसके असल वाकयात आए हैं जो वहाँ पे प्रोग्रामों में हम सुन रहे हैं, उसमें तो वो राणा सनाउल्लाह की बात ही नहीं है। वो झूठ इस तरह से होगी कि यहाँ से उसकी कार निकली है, यहाँ तक 10 मिनट में वो पहुँच गई है, इस दौरान उन्होंने सारा कुछ, वो कहते हैं हमने इनसे बरामद भी कर लिया, खोल भी लिया और 10 मिनट में, तो वो जो वीडियो है ना उसने सारा का सारा पोल खोल दिया है। अब इनके हाथ में कुछ ऐसी बात नहीं आई कि हम एविडेंस पेश कर सकते हैं। और मुझे इस बात पे आती है कि आप अगर शहरयार की और उसकी एएनएफ के जो मेजर जनरल साहब हैं उनकी वो देखें पहले दिन की जो उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस है, आप मेजर साहब की, मेजर जनरल साहब की बॉडी लैंग्वेज को देखते रहें। वो बेचारे थोड़े से पीछे होकर बैठे हैं और शहरयार बोल रहा है और वो उस बात को देख रहे हैं कि अब मैं इसको किस तरह से वो करूँ। एनीवे, ये राणा सनाउल्लाह वाला मुकदमा जो है ना ये अब इनके गले में पड़ चुका है। अब ये इस कोशिश में हैं कि ये किसी तरह से खामोशी से लिपट जाए। अभी हम ब्रेक पे जाते हैं। ये आपने जो शरई बात की, एक शरई बात और मैं आपसे पूछूंगा। अच्छा जी, हमारे साथ रहिएगा, ब्रेक के बाद दोबारा मुज्तबा भट्टी साहब के साथ बातचीत करेंगे। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया एक मरतबा फिर मुज्तबा भट्टी साहब के साथ। मुज्तबा भट्टी साहब, जो शरई नज़रियाती कौंसल एक अदारा है जिन्होंने कुछ बातें की कि प्ली बार्गेन जो है वो इस्लाम में नहीं है, ये वादा माफ़ गुआ हैं ये इस्लाम में नहीं है, उस पर जो चौधरी फवाद साहब हैं उनके एतराज़ आए और उन्होंने कहा कि जी कोई जैयद किस्म के उलमा होने चाहिए इस कौंसल में और ये है वो है, उन्होंने बातें की। फिर हमारे आइन में ये एक लिखा हुआ है कि जब आइन बना उन्होंने कहा कि 10 साल के बाद जो है इसको जो सारी इसकी जो है चीज़ें इस्लामियात इस्लाम के मुताबिक ढाल दी जाएंगी। तो आप ये अगर बताएं कि ये जो प्ली बार्गेन है या जो जैसे नज़रियाती, तो इसमें कितनी सदाकत है और जो एतराज़ किया फवाद चौधरी साहब ने, क्या उनका एतराज़ ठीक है? फवाद चौधरी ने एतराज़ इस बात पे किया है कि ये मामला अब इनको नज़र आया है, इतने अरसे से तो ये पहले से कानून चल रहा है ना अनहैब ऑर्डिनेंस का, तो ये उस वक्त क्यों नहीं टेकअप किया गया। पहली बात यह है कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल जो है ना वो एक एडवाइजरी कौंसिल है, वो एडवाइज करती है कि ये मामलात जो है ना, चूँकि उनका नहीं, उसके जो लोग होते हैं, सबसे पहले तो ये है कि 20-25 लोग हैं वहाँ पे उसके, वो उन लोगों की क्वालिफिकेशन क्या है, वो कौन से लोग हैं जो नज़रियाती कौंसिल में बैठते हैं और वो अपनी इस्लामी नज़रियाती कौंसिल में बैठने वाले जितने भी लोग हैं जी वो सब जैयद हैं, पढ़े लिखे स्कॉलर्स हैं। अच्छा ठीक। अच्छा, अब उनके अंदर पहले ये एक सेटअप चल रहा था सियासी तौर पर, सियासी तौर पर है कि दो मसलक हैं बड़े जी इस्लाम में जी, एक है बरेलवी जी और एक है देवबंदी जी जी।
अब इन्होंने ये किया कि इन दोनों को अकोमोडेट करते हैं, तो कहीं ना कहीं इनको ऐसी जगह पे खपाया जाए जहाँ पर इनका आपस में इख्तलाफ ना आए जी ओहदों के लिहाज से। तो चेयरमैनशिप जो है ना वो दे दी गई है इनको बरेलवी तबका फ़िक्र को, जो कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब हैं, वो हमारे रोहित हिलाल कमेटी के चेयरमैन हैं जी जी। और ये जो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल है इनकी चेयरमैनी जो है ये आगे देवबंद की है। अच्छा। तो पीछे आपने देखा होगा इनसे पहले वो मौलाना शिरानी साहब होते थे, चेयरमैन थे, तो वो उनके जमियत उलमा इस्लाम की तरफ से ठीक। इसी तरह से फिर उसके बाद अब ये क़िबला अयाज आए हैं। क़िबला अयाज बहुत लर्नड आलिम आदमी है। इसी तरह से इससे पहले अफजल हैदर वगैरह थे और वो जस्टिस भी रहे हैं, अफजल हैदर बहुत वो अहले तशी में से थे, लेकिन वहाँ पे जो नुमाइंदगी है ना उसमें हर मसलक की नुमाइंदगी है और जय्यद उलमा है, ये नहीं है कि ऐसे हो। फवाद चौधरी साहब ने जो बात कही है वो आउट ऑफ, मैं समझता हूँ कि वो ऐसे है कि खाम खाम में टकराने वाली बात है वहाँ पे। इसीलिए उन्होंने का जवाब आ गया ना कि आप कोई बात ऐसी बताएं जो जिसकी आप कोई हमें सपोर्ट दे सकें शरीयत के लिहाज से कि ये इसकी हमारे पास दलाइल हैं शरीय, तो अब फिर हम उसके ऊपर बात कर सकेंगे। ऐसे नहीं है कि आपने सियासी, ये एक सियासी बयान था सिर्फ उनको एक खारिज करने के लिए, लेकिन उन्होंने ये जो तीन चीज़ें बयान की हैं, हथकड़ी लगाना, प्ली बार्गेन करना, या किसी का ये आके बन जाना कि भी मैं आपको वादा माफ़ गवाह बन जाता हूँ, अप्रूवर बांट, ये उन्होंने कहा कि शरीयत में इसकी गुंजाइश नहीं है। और बात उसकी तरह से सही है। देखिए अप्रूवर बनने का मतलब ये है कि मैं इसके साथ जुर्म में तो शरीक हूँ, अगर आप मुझे माफ़ी दे दें मेरे जुर्म से सरफे नज़र कर जाएं तो मैं इसका कच्चा चटा खोल देता हूँ, ठीक है ना, ठीक है, तो मेरा जुर्म आप माफ़ कर दें, उसको पकड़ लें। इस्लाम की नज़र में ऐसे नहीं है, शरीयत में, शरीयत में जो आपके एयानत जुर्म वाला है उसको किसी तरह से सज़ा से माफ़ी नहीं दी जा सकेगी। आप अपनी तफ्तीश करें, उसको भी शामिल करें। फिर ये है कि जो प्ली बार्गेन है कि मैंने $1,000 तो चोरी कर लिया है लेकिन मैं आपको $600 दे देता हूँ, बाकी आप मुझे छोड़ दो, ये भी जायज़ नहीं है। जितना हक है वो पूरा का पूरा वापस करना है एयानत जुर्म। हथकड़ी बांध के लगा जाना हमारे मज़हब में पहले तौर पर यह है कि ये ताज़ीरात में है कि अब आपको ये ख़तरा है कि ये भाग जाएगा, हम इसको बांध लें। अगर आपने अपने तौर पे ये बनाया हुआ है तो आपका मुल्की कानून है, लेकिन आप इसको शरीयत के दायरे में नहीं ला सकते, वहाँ पे इस तरह से था नहीं। तो उन्होंने ये अपने रिकमेंडेशंस दी हैं कि आप अपने कवानीन में जब तरामीम कर रहे हो तो इनको ज़ेरे गौर लाएँ। अच्छा, तो अच्छा। वो सिर्फ उनकी हैसियत कानून की नहीं है, जैसे आपने अपने पहले फरमाया कि हमारे आईन ने ये एक प्रोविजन रखी थी कि हर क्लाज को आप शरीयत के मुताबिक देखते जाएं, उसके मुताबिक आप शरीयत के मुताबिक हमें मशवरा देते जाएं ताकि हम इसको अपने कानून को अमेंड करते जाएं। चलिए ठीक। तो ये वो, लेकिन ये बाकी बातें जो है ना वो कुछ सियासी हैं। अच्छा, अब वापस आते हैं सियासत की तरफ। आप मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं उनका वो तबीयत ख़राब थी, बाद लोग तो कहते हैं कि ढील है, बाद लोग कहते हैं डील है, मियां साहब तो चले गए, साथ जाके शहबाज शरीफ साहब ने भी हैट पहन लिया और वो भी साथ चले गए। अब वो लीडर ऑफ अपोजिशन है, लीडर ऑफ अपोजिशन का काम है कि वो पाकिस्तान में हो बिल्कुल, और या तो वो छोड़ दें किसी और को हवाले कर दें, तो वो भी वहाँ पे बैठे हुए हैं। मियाँ साहब तो चलो वो बैठे हुए हैं। अब मरियम नवाज साहबा के मतलब भी कहा, उन्होंने भी कुछ दरख्वास्त दी है हाई कोर्ट में, सुबह उनकी पेशी है 15 को, शायद 15 को पेशी है उनकी। और ये एक क्या मुस्लिम लीग नवाज जो है कि -1 के फार्मूले पर चल रही है कि मियाँ साहब को -1 कर दिया जाए या कुछ और चल रहा है? नहीं, जैसे आपने पहले बात कही, बात तो अब डील हो ही है, इसमें तो कोई शक वाली बात नज़र नहीं आती जी, कभी डील नहीं हुई। डील अब
हुआ है कि मेरे ख्याल में, मैं आपको अपनी जाती राय बता रहा हूँ कि ये हुआ है कि सूरत हाल जो है ना, ये टर्न अराउंड अदर वे, वो ये है कि पहले होता था कि नवाज लीग या सियासी पार्टियां इस तरफ रजू करती थी एस्टेब्लिशमेंट की तरफ कि हमें आप अपना बगल बच्चा बनाए, हम आपके मुताबिक चलेंगे, ठीक है ना जी। नवाज शरीफ वगैरह के तो खैर वो थे ही पैदाइशी तौर पर, मतलब एक सियासी पैदाइश उनकी तो एस्टेब्लिशमेंट के जेर निगरानी हुई है। पीपल्स पार्टी को NRO ने ले बैठी है, वो उसके ऊपर ये लग गया, अगरचे बीबी बाद में वो इस बात से मुनरफ हो गई कि NRO वगैरह से नहीं, जिसकी वजह से वो उनकी शहादत भी हो गई। लेकिन इस दफ़ा जो सूरत हाल हुई है ना, वो आर्मी एक्ट की वजह से, अब ये सूरत हाल ये है कि एस्टेब्लिशमेंट इधर आई, अब टेबल टर्न हुई है ना। अब एस्टेब्लिशमेंट ने कहा कि हमारे मामले में ये अक्सरियती तौर पे तो पास हो जाएगी तरमीम, लेकिन वो मज़ा नहीं आएगा कि भी अपोजिशन ने अप्रूव नहीं किया, हमें ये चाहिए कि ये हमारी पूरी की पूरी जो है ना वो मुत्तफिका तौर पर हो, या कम से कम बड़ी पार्टी जो है ना वो भी हमारे साथ हो अपोजिशन की। अब इधर से वहां पर गया वो मामला, अब जब इन्होंने देखा यहां मामला आ रहा है, अब हमें ये अपॉर्चुनिटी को हिट करना है, भाड़ में जाए हमारा बयानिया, वो बयानिया अभी 3 साल के बाद जागना है जब इलेक्शन होंगे। अभी इनकी बात मान ली जाए और इसके मुताबिक जितनी भी सहूलियात मिलती हैं वो हासिल कर ली जाएं, लेकिन ये इन्होंने सियासत की गेम की है। असल बात ये है, मैंने जैसे आपको पहले किया है कि पाकिस्तान में सियासियात में अखलाकियात का कोई लेना देना नहीं। लेकिन भट्टी साहब आप एक बात, हम कनाडा में बैठकर ये अखलाकियात के समझते हैं, यहाँ पर जरा सी भी बात हो जाए तो उन अखलाकी बुनियाद पर आप सियासत से हट जाते हैं, वहां पर ये सारी सूरत हाल नहीं है। भट्टी साहब मैं बात ये करना चाह रहा हूँ कि आपने देखा कि एक मरतबा जब गुलाम इसहाक़ खान ने मियां नवाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म की पंजाब में, पंजाब में नहीं, नहीं आप मेरी बात सुन लें, वो पंजाब की हुकूमत थी, उसमें मियां मंजूर वट्टू जो थे वो अपोजिशन के थे और उनके साथ कुछ 20-25 लोग थे और बाकी सारी मुस्लिम लीग उठी हुई उनके साथ चली गई थी और मुस्लिम लीग के बंदे चले गए थे और हुकूमत बनानी थी मंजूर वट्टू साहब ने पंजाब में। ये पहली मर्तबा है कि मियां साहब पे इतने इल्ज़ाम लगे, मियां साहब पनामा में गए, मियां साहब ने तकलीफ़ें काटी, मियां साहब जेल में गए, मियां साहब वापस आए, मियां साहब के साथ से कोई एक बंदा भी ना कौमी असम्बली में और ना सूबाई असम्बली में कोई उनसे हटा। हुकूमत वक्त ने एक बड़ी कोशिश की कि कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बन जाए, कोई नहीं बना। इस वक्त भी जब आर्मी एक्ट पे बात हुई है तो पार्टी के अंदर से आवाज़ें उठी हैं जो MNAs थे कि ये नहीं करना चाहिए। तो कुछ बंदे अब जैसे खाकान अब्बासी साहब, शायद खाकान अब्बासी, जैसे एहसन इकबाल, उन्होंने इनकार किया, बोर्ड नहीं दिया उन्होंने, वो गए नहीं, वो आए नहीं, प्रोडक्शन ऑर्डर ही उन्होंने एक्सेप्ट, प्रोडक्शन ऑर्डर थे लेकिन वो गए नहीं किया, हाँ नहीं उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया। तो ये है कि उस पार्टी में अभी तक, उसके बाद भी, आर्मी एक्ट के बाद भी पार्टी के अंदर से जो रिफ्ट होता है वो ठीक है, ऐसे जबानी कलामी है कि जी मैं इस चीज़ का खिलाफ हूँ, लेकिन वो पार्टी में से जो फॉरवर्ड ब्लॉक वाला किस्सा था वो नहीं हुआ। ये क्या हुआ? ये ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, इसके बाद इसका जवाब लेते हैं। हमारे साथ रहिएगा, ब्रेक के बाद दोबारा भट्टी साहब के साथ बात करेंगे। शुक्रिया। जी भट्टी साहब। अच्छा सर, आप बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। बात ये है, इसका मतलब मेरे जो दूसरे क्वेश्चन थे वो अच्छे नहीं थे? नहीं नहीं नहीं, ये बहुत मैं वो अच्छे थे, ये बहुत अच्छा है। अच्छा ठीक है, ठीक है, थैंक यू वेरी मच। उसकी वजह देखिए जी,
आप माशाल्लाह खुद इन पार्टियों को जानते हैं, रहे हैं, बहुत करीब से सारे लोगों को आपने देखा हुआ है, उनके साथ ताल्लुक भी हैं आपके। पहले जो भी पार्टियां टूटती थी ना, दो ही पार्टियां थी ना, अगर इनसे कोई टूटता था तो पीपल्स पार्टी में चला जाता था, पीपल्स पार्टी से टूटता था इधर आ जाता। मार्शल लॉ लगा तो मुस्लिम लीग नून की जगह मुस्लिम लीग काफ बन गई। अब काफ लीग में ये था कि वो चौधरी बैठे हुए हैं, अब काफ लीग ख़त्म हो गई ऑलमोस्ट, फिर वो वापस आ गए तो पार्टियां सिर्फ दो ही रह गई। अब मुस्लिम लीग नवाज का जो टूटने का अमल है वो क्यों नहीं हुआ, उसके लिए देखें, ये जितने भी लोग बैठे हैं इधर, वो ये सोचते हैं कि अब हम जाएं कहाँ, पीपल्स पार्टी में वो कन्फाइन है सिंध में, पंजाब वाले को कोई फायदा नहीं है वहां जाने का, पीपल्स पार्टी को वो पंजाब में कामयाब नहीं होगा, कहाँ जाएं, काफ लीग में, काफ लीग की हैसियत ख़त्म है, सिर्फ पांच बंदे रह गए हैं, ठीक है जी। अब तीसरा चॉइस जो है वो है इमरान खान, पीटीआई में चले जाए। मेरा जो सियासी इस वक्त थोड़ा बहुत तजर्बा है या समझ है वो ये कह रही है कि इमरान खान की पार्टी अगर हुकूमत ख़त्म हो जाती है तो ये पार्टी बिखर जाएगी। इस पार्टी का अब इकट्ठे रहने का सवाल जो है ना, वो उसके ऊपर बात हो सकती है, क्यों कि जो इसका रोमांस था वो हो गया ख़त्म, और इनकी जितनी भी काबिलियत थी वो भी अयां हो गई है। इधर जितने बैठे ये सारे सोच विचार वाले बड़े समझदार सियासतदान हैं, अपने इलाकों में से आते हैं, उनको पता है कि हम अगर वहाँ जाते हैं तो अब हमारी हैसियत नहीं। अव्वल तो ये है कि ऑलरेडी जो बंदा वहाँ पर बैठा है वो मेरे लिए जगह नहीं खाली करेगा। दूसरी बात यह है कि ये पार्टी है भानमती का कुंभा, रोड़े से रोड़ा आया हुआ है, जैसे हटा ये सारे रोड़े फिकर जाएंगे, और खुदा ना खास्ता लाख मरतबा खुदा ना खास्ता अगर इमरान खान को कुछ हो गया तो पार्टी जीरो। तो मेरे लिए तो चॉइस ही कोई नहीं है। नवाज शरीफ इतना बेवकूफ तो नहीं है, वो सियासतदान है, तीन दफा वजीर आजम बना है, अब वो समझदार हो गया है, अगरचे वो इतना काबिलियत के लिहाज से नहीं है लेकिन है, उसको भी ये मालूम है कि अब इन लोगों की भी मजबूरी है कि मेरे साथ चिपके रहें, इनको इधर भी अकोमोडेशन नहीं मिलनी और ये पार्टी अपने आप पे टूट जाएगी। और पंजाब में उसकी खत्म नहीं हुई, उनकी सरजी, उनके पास पांच छह तो उनके अपने ग्रुप हैं दरमियान में पीटीआई के, तो पीटीआई को तो इत्तेफाकन ये सारा कुछ मिल गया और उनका रोमांस चल गया, अब वो हकायक की बुनियाद पे सारे काम वही कर रहे हैं जो पुरानी पार्टियां करती थी, इसीलिए अब वो एक जैसे हैं। अब ये तीन पार्टियां तीनों एक हैं, इनमें कोई फर्क नहीं है, इसीलिए नवाज शरीफ के बंदे नहीं टूटते। अब उन्होंने मुखालफत की है, अब वो इसको कहते हैं ये हमारा बहुत अच्छा जमहूरी तरीकाकार है कि हम अपनी पार्टी के अंदर मुखालफत भी कर सकते हैं, ये नहीं है कि हर बात हम उनकी मांगें, चले अच्छी बात है, देखते हैं ये होता क्या है आगे। लेकिन अभी फौरी तौर पर इनके अंदर अगर टूट फूट हुई तो कोई तीसरा या चौथा बंदा सामने लाएंगे तो फिर होगी, इमरान खान की तरफ जाने वाले नहीं है, मेरा ज़ाती नज़रिया यही है। अगर मैं खुदा ना खास्ता ये काम कर रहा हूँ तो मैं यहाँ बैठा हूँ तो इन हालात में यही सोच गया था कि इनका कोई आगे फ्यूचर नहीं है। भट्टी साहब अब हाँ, अगर इमरान खान को टाइम पूरा मिल जाए और वो नियतन करना भी चाहता है लेकिन कर नहीं पा रहा, कुछ इनकेपेबिलिटीज़ हैं उसके अपने अंदर उस निज़ाम में और उस सिस्टम में जिसको वो चलाना चाह रहा है, अगर पाँच साल में ये कामयाब हो जाता है और नवाज शरीफ वीक हो जाता है, यस, फिर ये हो सकता है कि वो जैसे अभी इनके इलेक्शन से पहले कई लोग टूट के आए थे, आपका मतलब है इन हालात में अभी टूटने के चांस नहीं है जो आप कह रहे हैं। अभी तीन साल देखते हैं, अब आगे ये एस्टेब्लिशमेंट किस अंदाज से चलती है, जो ये इन्होंने सारी डील की हुई है, डील उनकी दोनों तरफ है, इनके साथ भी है कि तो आपको टाइम दे रहे हैं कि टाइम अपना करें, लेकिन इनके अंदर बंदों को अब ये मालूमात हो चुकी हैं, जैसे पांच बंदे अभी वो उन्होंने किया
आज एम क्यू एम ने अपनी वो वजारत छोड़ दी है खालिद मकबूल ने, तो वो फिर आ जाएंगे, वो आएंगे आएंगे, उनका तो तरीका यही था, लेकिन कम अज कम ये है नहीं है। साथ ही हुकूमत का बयान आ गया कि इनकी सारी बातें बिल्कुल जायज हैं जो ये कह रहे हैं, हम नहीं कर सके, हम इनको मनाएंगे, हम इनको करेंगे, वो आप वापस आ जाएंगे। एम क्यू एम का तो खेल ही यही है, आज पीपल्स पार्टी के साथ भी उन्होंने ऐसे किया, सब पार्टियों के साथ रहे हैं। ये अब एक और छोटा सा नहीं, बड़ा बहुत बड़ा मसला है ये ईरान का और जो अमेरिका का, और वहाँ पे उन्होंने मिसाइल भी दागे ईरान ने, और वहाँ पे एक जो प्लेन था पैसेंजर प्लेन उसको भी 173 लोग थे और वो भी इस दुनिया से चले गए। तो ये क्या आप क्या समझते हैं कि क्या अभी इन कि आपस में बातचीत होगी या कोई जंग का खतरा है? मुझे लगता है जंग का खतरा टल गया है। मेरा जाती ख्याल ये है कि जंग तो नहीं करेंगे, सेंस प्रिवेल करेगी। ईरानियों ने भी समझ लिया है कि मामलात उनके लिए भी अच्छे नहीं हैं, और इधर हमारे साउथ वालों ने भी समझ लिया है कि ये मामलात जो है ना वो इस तरह से नहीं है कि जंग लगा के और बेहतर करें। ये जंग का ख़तरा मुझे फौरी तौर पे तो नहीं कोई नज़र आता। अलबत्ता ये सियासत है, आगे ट्रंप साहब के साथ जो कुछ हो रहा है, इम्पीचमेंट का भी उनका है, उनका आगे इलेक्शन भी इम्पीचमेंट का, तो ये ना जैसे क्लिंटन का था, क्लिंटन का भी यही सिनेरियो था कि उसको इम्पीचमेंट लगी हुई थी तो उसने भी एक हंगामा खड़ा कर दिया था तो फिर इम्पीचमेंट से बच गया था। तो इनका भी ऐसा ही है, ये भी मुझे लगता है कोई हाँ, लेकिन शुरू में उन्होंने किया, लेकिन देखे ना उस वक्त क्लिंटन साहब की पोजीशन और इसकी सियासी पोजीशन में फ़र्क है। इनके पास कांग्रेस में उतने अपने नहीं है वोट। अब देखे ना नैन्सी पेलोसी ने, और उन्होंने वो कर दिया, इसको रिस्ट्रिक्ट कर दिया कि आप हमला नहीं कर सकते जी, और फिर वो लेके भी बैठी है, वो कहती है मैं सही टाइम का इंतज़ार कर रही हूँ कि इसकी इम्पीचमेंट भेजूँ। अच्छा, तो वो सारे मामलात हैं। अगर तो मतलब कि इनसे बेवकूफ़ी की भी जो है ना वो ऐसे नहीं है कि ये बेवकूफ़ी नहीं कर सकते, कर भी सकते हैं। फौरी तौर पे हालात ऐसे नहीं हैं कि ये ना हो। ईरान भी मुआशी तौर पे, ईरान की तो मुआशियात जो है ना वो उस तरह से तो है ही नहीं, वो बेचारे अपने तौर पे जैसे सरवाइव कर रहे हैं, उनके अपने हालात के अंदर भी उतने नहीं है। ये जो अमेरिका के अगेंस्ट एक रिजेंटमेंट थी ना, वो उनका एक कौमी शियार है कि अमेरिका के खिलाफ सारों ने इकट्ठे होना है, डजंट मैटर कुछ है, जैसे कश्मीर के मुताबिक पाकिस्तान, जैसे पाकिस्तान में होता है जी जी। इसी तरह से उनका ये एक है, उसके ऊपर उन्होंने एक पूरा रद्दअमल दिया, और वो जो अटैक उन्होंने कर दिया वो भी सिर्फ ये था कि अपने मुल्क के अंदर कम अज़ कम वो ये लोगों को शो कर सकें वाकई हमने कुछ किया है। बाकी उन्होंने कोशिश ये की है कॉन्शियसली कि कोई उनका नुकसान ऐसा ना हो जिसकी वजह से मजीद आगे आग बढ़ गए। इस बात को, ये कुछ जहाज वाले मामले को जो हिट किया है उसके ऊपर तो यही बात आ रही है कि वो अनइंटेंशनली हुआ, कि उसमें बाकी हम ये तो कह ही नहीं सकते कि उन्होंने कोई इरादतन किया होगा। ये हो सकता है कि वो एक उस वक्त जबकि ये मामलात सारे इतने हाई हो चुके थे, अव्वल तो उस परवाज को ईरान को इजाज़त ही नहीं देनी चाहिए कि उड़े, क्योंकि वो वार जोन है, तो उसमें हो सकता है कोई ऐसी हिटिंग हो रही, क्योंकि मिसाइल का तबादला एक रात तो पहले आप वहाँ पर कर चुके हो, तो वो अगर इजाज़त ना दी जाए तो बच जाते। वल्ला आलम ये है कि मौत मुकद्दर भी है उन लोगों की, उसकी वजह से भी हो गया हो, लेकिन बहुत बुरा हुआ है, हद से ज़्यादा बुरा हुआ है। एक और बात भट्टी साहब, ये OIC ने ये ऐलान किया है कि अप्रैल में पाकिस्तान में कॉन्फ्रेंस होगी। ऐलान नहीं किया जी? ना, उन्होंने ये कहा है कि ऐसा कर सकते हैं, लेकिन इनका वो जो ऐलान किया या नहीं किया, लेकिन अप्रैल की उन्होंने बात की, उन्होंने पाकिस्तान ने, ऐसा मुमकिन है कि कश्मीर पे एक कर दें वो जो अभी साल अप्रैल में, मैं ये मेरा सवाल करने का, पाकिस्तान इसके लिए कॉन्फ्रेंस बुलाए खुद तो वही इकट्ठे हो, नहीं नहीं अप्रैल में क्यों, जो उन्होंने कहा, अच्छा अभी क्यों नहीं? क्या जो कुआलालंपुर में जो हुआ और जो रद्देअमल था पाकिस्तान का और लोगों ने बहुत एतराज़ किया हुकूमत पाकिस्तान पे कि जी आपने ये क्यों किया, ऐसे कि आपने उनसे इनकार क्यों किया जाने से, आपका यही तो 3 मुल्क थे जो कश्मीर के मसले पे आपका साथ दे रहे थे,
और ऐलानिया किया उन्होंने जी, ऐलानिया उसके अंदर अभी भी वो कर रहे हैं, तो आपने क्यों इनकार? तो क्या मतलब अप्रैल में क्या करना चाहते हैं कि अप्रैल में इतना 3 महीने का वो गैप दे के, 4 महीने का गैप दे के, ताकि हिंदुस्तान से सारे मामला जो है वो ख़त्म हो जाए, तो फिर क्या कहते वो हैं? वो तो जो हिंदुस्तान वाला एक वो भी एक हमारा रोमांस था। एक बात देखें कि सितंबर में 27 सितंबर को तकरीर की है इमरान खान साहब ने, उसमें उस तकरीर में कितनी उसके ऊपर वो हुई है पजीराई और कितना वर, जो वर्ल्ड कप जीत के आए हैं जैसे ये और बहुत ज़्यादा और उसके ऊपर कितने वो होते रहे। उस तकरीर का हल क्या निकला है? कोई एक जो है ना मुल्क सिवाय इसके कि हर मुल्क में अपने तौर पे कुछ उनके बात किए, वो भी ह्यूमन राइट्स की बात की वजह से, ना कि हमारे इशू की वजह से। उसको किया यहाँ पे आप अब कुआलालंपुर में, अब कुआलालंपुर में इलानिया तौर पर ये आ गया और पाकिस्तान को बहुत ले दे का सामना करना पड़ा है विद इन कंट्री और आउटसाइड कंट्री भी। आपकी वो बात नहीं है कि आपने बात की हुई यार, सिर्फ उनके कहने की वजह से नहीं गया। और उनको इन्होंने बावर कराया कि भाई देखें वहाँ पे कश्मीर का मामला हो गया, OIC में कश्मीर की बात ही नहीं होती, तो कम से कम कोई एक कश्मीर की बात तो करें। उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान ये इसके लिए कन्वीन करने की दरख्वास्त करे OIC के लिए। पाकिस्तान का दरख्वास्त नहीं, पाकिस्तान करता है कि नहीं करता, हमारा टाइम खत्म हो चुका है। देखें वो कश्मीर के मामले पे, कश्मीर के मामले पे मामलात जो है ना वो ऐसे हैं। और मोदी ये बात समझता है कि उनके पास एक अपना वो होता है ना जी नमूना जी पेश उनके है, वो इज़राइल का है। उनको बाद में आप बात करेंगे, हमारा टाइम ख़त्म हो चुका है। चलें अल्लाह फिर इंशाल्लाह अगले दफा मिलेंगे तो फिर बातचीत करेंगे, अल्लाह खैर करे। आमीन। ख़वातीन हज़रात बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे, आपकी मोहब्बतों और दुआओं के साथ लियाकत नवाज मलिक आज का तबसरा इजाज़त चाहता है। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासिर। पाकिस्तान जिंदाबाद, कनाडा पाइंदाबाद।